ये डर के मम्मी के पीछे बह गया। माय गॉड, ट्राली की आवाज़ तो डर गया। मेरे मोटे तो उतर के देखियो थोड़ी ढूई तो बह गया भी उरे ज़्यादा सेफ है भाई तू। ओए ओ शरारती, उरे ज़्यादा सेफ्टी है उरे ज़्यादा सेफ्टी हो इधर बंदर। मैं कहता 14 तड़के लाने 8 नहीं 10 लाना फिर तो ठीक है। ले लो रियो पुत्त, ट्राली की आवाज़ तो डर के उरे बैठ गया। दादी पीछे उधर तू दादी चीखता रहना है। उरे ज़्यादा सेफ लगता तेरू, उरे ज़्यादा सेफ्टी महसूस हुई। अच्छा हले हले हले